मैं सो रहा था तभी चोर गाड़ी चोरी करके फरार होते हैं। आज उनकी गाड़ियों का बुरा हाल होने वाला। चलिए देखते हैं इस बार कौन कौन सी गाड़ियां चोरी हुई हैं। है यही गाड़ी चोरी की है, लेकिन उसे देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। और इसका तो धजिया उड़ गया।